सर्दियों के टाइम पे बंद नाक होना, गला बैठ जाना, नाक बंद हो जाना या बलगम जमना कॉमन सी बात होती है। तो इस चीज़ को ठीक करने के लिए कफ सिरप दवाइयाँ यूज़ होती है, बट वो कई बार काम अच्छे से नहीं करती है। तो इस शॉर्ट वीडियो में आपको बताने वाला हूँ बेस्ट तरीका जिससे आपका बंद नाक, बलगम, खाँसी सब ठीक हो जाएगा। सो चैनल को फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा एंड वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिएगा। ले सकते हैं आप स्टीम का यानी भाप का आप यूज़ कर सकते हैं। भाप की वजह से जब भाप जाती है, गर्म हवाएँ जाती है तो बंद नाक जो होती है वो खुल जाती है। बलगम वगैरह भी बहुत ज़्यादा पतला हो जाता है और जल्दी निकल जाता है, जिससे लंग्स को भी राहत मिलती है। साथ में बंद नाक की वजह से जो सूजन वगैरह होती है अंदर की तरफ, वो साइनस की प्रॉब्लम जो होती है वो सॉल्व हो जाएगी। साइनस में जकड़न होना, दर्द होना तो बहुत जल्दी राहत दे देता है। सर में दर्द हो रहा है या कॉमन खाँसी वगैरह हो रही है तो बेस्ट काम करता है। दिन में 3 से 4 बार आप भाप का यूज़ कर सकते हैं, 5 से 10 मिनट तक। इसको आप विक्स के साथ यूज़ कर सकते हैं या फिर कार्बोल प्लस के कैप्सूल आते हैं, उसको पानी में डालकर आप दिन में भाप ले सकते हैं। बिना दवाई के आपको फ़ायदा हो जाएगा। वीडियो अच्छा लगा लाइक करें, शेयर